अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में सेफ़ होंगे। तो अभी शाम का टाइम हो रहा था, तो फिर मैं शाम में आ गई थी किचन में स्नैक बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं सुबह में 2-3 घंटे 3 घंटे नहीं 4-5 घंटे भिगो के रख दीजिए लोवे। तो भिगने के बाद इसे मिक्सी जार में लेके 4 हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक डाल के ऐसी रपली पीस लीजिए, बिल्कुल फाइन मत करिए और इसमें थोड़े से भी पानी मत डालिए। तो ये देखिए ग्राइंड करने के बाद ऐसा दिखता है ये। तो इसके बाद अपन इसमें डालेंगे एक प्याज और थोड़ा सा हरा धनिया। अगर आप चाहे तो अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में भी काट के डाल सकते हो, लेकिन मेरे बच्चे नहीं खाते ऐसा, इसलिए मैं नहीं डाली। अगर आप चाहो तो इसी स्टेज में और थोड़े ऊपर से हरी मिर्च भी काट के डाल सकते हो, लेकिन मैंने बस हरा धनिया और प्याज चॉप करके डाल दिया है ऊपर से। और स्वाद के अनुसार नमक डालिए और ये सारा मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेके इसी तरह बना लीजिए। उसके बाद तेल में डालते जाइए और उसे गोल्डन फ्राई होने तक अच्छे से पका लेंगे और सिम और मीडियम फ्लेम में रखते हुए पकाना है हम इसे। तो अच्छे कलर लेने तक हम इसे पका लेंगे, वरना अंदर से कच्चे कच्चे रह जाएंगे ये। तो देखिए मैंने यहाँ पे तेल में डाल दिए हैं। तो डालने के बाद एक साथ में मत मिलाइए, थोड़ा टाइम दीजिए। उसके बाद हम इसमें करछी से चलाएंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे कलर लेते हैं ये, बस। और सिम और मीडियम फ्लेम में पकाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। तो ये देखिए हमारे फुग्गे बन के रेडी हो गए हैं। ऊपर से बहुत क्रिस्पी और अंदर से बहुत सॉफ्ट बने थे। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए अंदर से भी अच्छे से पक गए हैं, इसलिए मीडियम टू हाई फ्लेम में रख के पकाइए, अंदर से भी अच्छे से कुक होंगे। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी बने थे। आप इसे चटनी के साथ खा सकते हो या टमाटो केचप के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी थे। आप भी ज़रूर ट्राई करिए। तो मौसम बहुत ख़राब था, काले काले बादल आ गए थे, बहुत तेज़ी से हवा चल रहा था। तो इसलिए मैंने चाय बनाने के लिए किचन में आई थी।
तो आज मैं अदरक का चाय बना रही हूँ। कभी कभी ऐसा मौसम ठंडा हो जाएगा ना, तो जब अदरक का चाय पीने में मज़ा आएगा। इसलिए यहाँ पे मैं 4 चम्मच चाय की पत्ती डाली है दूध में, और थोड़ा सा अदरक लेके उसे थोड़ा सा कूट के डाल दी हूँ। उसके बाद 4 चम्मच चीनी डालूँगी और उसे अच्छे से पका लूँगी, तो चाय बन के रेडी हो जाएगा। तो चलो एंजॉय करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में सेफ होंगे। तो मौसम बहुत ख़राब हो गया है, बहुत ही बादल है, काले काले बादल है, तो इसीलिए चाय पीने का मन कर रहा था, तो इसलिए मैंने चाय चूल्हे पे चढ़ा दिया। तो चाय पीने के बाद मिलती हूँ आपसे। कहाँ गए थे? क्या करे ऊपर जाके? हाँ, क्या बोले मामू? क्या बोले? क्या? इधर देख के करो ना, देखो देखो क्या कर रहे? अयान बोलो सब्सक्राइब करो। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगे होंगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल। और मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।